question hour now. Thank you, sir. Thank you, sir. Question 211. 211, sir. Let the answer be given. On the table of the house. Supplementaries, please. Reply states that more than 15,000 individuals have been rehabilitated. So can the minister provide us details of how many have been provided jobs and how many have lapsed back into militancy? Sir, since 1998, government of India has been implementing the policy of how to get back those militants who have gone into the wrong path and take them back into the mainstream. And Government of India has been time to time giving all kind of support in the name of rehabilitation and surrender policy. And each state except the Mizoram, now if you count Sikkim, then barring two states of Sikkim and Mizoram, the scheme has been implemented. And presently, only Assam and Manipur have claimed this money for the rehabilitation and surrender policy. And most of the militants have been merged into the national mainstream, and very few are left, and we are looking forward for more surrendering in future. In terms of the numbers which honorable member have asked, it is a large number. I provided you in the main paper, and if you want the details, I can provide you state-wise, but it will take long time. But we are very encouraged by the numbers of the militants who have surrendered, and they have merged into the mainstream. Second question. Sure. Sir, this is a very, very important issue, because reintegration of surrendered militants is a challenge that we need to address in other parts of the country as well. So when these people try to reintegrate, they face social backlash because they may be seen as antisocial elements, and they may also be facing threats from their former comrades in arms. What specific measures is the government taking to work with communities to ensure better rehabilitation and also to ensure the security of these surrendered militants who have now been rehabilitated? Sir, this is a very pertinent and very important question raised by the honorable member. There are various steps being taken to ensure that those surrendered militants do not get back into their old profession. So for that, there are various vocational trainings also being launched by the state government, because they need permanent job or activities to ensure that they take care of not only their lives, but their family also. At the same time, the honorable members rightly pointed out, they also face threat from their erstwhile colleagues who are still actively involved in the insurgency activities. Yes. The central government is putting all efforts, and through state government, for curbing all the illegal and unlawful activities of the militants, those who are active. So that is why we are, through various efforts, as I said, through our security efforts, measures being adopted, and in collaboration with the state government, we are taking various steps. And as I mentioned in the main question, that the success rate is very high. That is why I can consider that the government's policy of surrender and rehabilitation policy is successful. Shri Bishwajit Daimari. धन्यवाद सर. सर मैं आपके जोड़ी है हमारे गृह मंत्री से मंत्री से एक प्रश्न का उत्तर जानना चाहता हूं. वर्तमान आसाम के लखसभा कॉन्स्टिट्यूंसी से एक उग्रवादी जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बैन किया गया और अभी सरकार के से बात कर रहा है, वहां से एक नेता लोकसभा में सुनकर आज एमपी है, वो कभी सरेंडर नहीं किया. मैं जानना चाहता हूं क्या किसी भी उग्रवादी
जिसको निषिद्ध किया गया है, बैन किया गया है, वो सीजफायर करके सरकार के साथ एग्रीमेंट करने के बाद वो लोग किसी भी हमारे देश की निर्वासन में खड़ी रह सकता है और किसी भी नौकरी, चाहे आर्मी हो, पुलिस हो, सीआरपी हो, उसमें वो भर्ती हो सकता है। मैं इसको सीधा से जानना चाहता हूँ, उग्रवादी होते हुए भी, सरेंडर किए बिना, बैन होते हुए भी, क्या वो सब में पार्टिसिपेट कर सकता है? सर, आसाम एक ऐसे राज्य है जिसमें कई सारे संगठने हैं जिसके साथ में सरकार का बातचीत भी चला, सीज फायर ऑफ ऑपरेशन भी हुआ और मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट भी हुआ और काफ़ी संख्या में सरेंडर भी हुआ है। और जो माननीय सदस्य ने जिक्र किया, लोकसभा में एक सदस्य हैं जिसके बारे में जिक्र किया, बहुत कई सारे लोगों ने सरेंडर किया और जब सरेंडर करते समय तो कोई लोकसभा, राज्यसभा या कोई विधानसभा का सदस्य तो नहीं रहा और उस समय हमारा सरकार भी नहीं था। लेकिन 2014 में अगर कोई लोकसभा चुनाव लड़ा और सदस्य बना तो उसमें हम तो अभी यहाँ उठ करके इस सदन में कुछ कहने का मेरा कोई अधिकार भी नहीं है, क्योंकि जब लोकसभा इलेक्शन प्रक्रिया से अगर कोई चुन के आया उसके लिए मैं यहाँ कोई उसका सफाई नहीं दे सकता हूँ। लेकिन जो भी सरेंडर किया जाता है और अगर सरेंडर नहीं भी हुआ लेकिन अपना हथियार वगैरह छोड़ के आया है या कोई जिसको हम किसी तरीके से मानते हैं कि वो किसी संगठन के साथ जुड़े हुए हैं लेकिन उसका कोई केस दर्ज नहीं है या उसका खिलाफ कोई ऐसे वारंट नहीं है, तो ऐसे में जो कानून तो सबके लिए बराबर है और उसके तहत अगर वो एक आता है, चुनाव प्रक्रिया में शामिल होता है और चुन के आता है तो उसको हम मना भी नहीं कर सकते। श्री सांसद जी, उसको उन्होंने जवाब दे दिया आपको, प्लीज प्लीज। यस, थैंक यू चेयरमैन सर। सर, आदिवासी सिस्पर ऑर्गेनाइजेशन जैसा कि बिरसा कमांडो फोर्स, आदिवासी कोबरा मिलिट्री ऑफ असम, आदिवासी नेशनल लिबरेशन ऑफ असम, संताल टाइगर फोर्स, इसका सर बहुत सारा मेंबर सर अभी सिस्पर के में रहते हैं सर। और ये सर 4-5 साल पहले ये लोग सिस्पर में आया था, सरेंडर किया था। और सर, ये लोग का जो मूल इश्यू था, जो मुद्दा को लेके ये लोग सरेंडर किया था, सिस्पर किया था, वो मुद्दा को, वो इशू को सॉल्व करने के लिए, रिजल्व करने के लिए सरकार ने क्या पॉलिसी लिया है, क्या क्या कदम लिया है, ये मैं सरकार से जानना चाहता हूँ सर। सर, आसाम में जैसे मैंने पहले बताया, बहुत सारा मिलिटेंट आउटफिट है जो सरेंडर भी हुआ है, जिसके साथ में सीज फायर ऑपरेशन भी हुआ है। जो माननीय सदस्य ने जो जिक्र किया वो आदिवासी संगठन से जुड़े हुए मुद्दा को उन्होंने उठाया। 5 आदिवासी से जुड़े हुए, उनका जो इंटरेस्ट है उसको जुड़े हुए संगठन बनाया और जिसके साथ भारत सरकार का सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन हुआ है और किसी के साथ बातचीत भी हो रहा है वो आपको पता है। और बातचीत के साथ साथ कोई ऐसे केसेस भी है जो दर्ज किया गया था, उसको केसेस को भी विड्रॉ किया गया, क्योंकि वो प्रावधान है जो बातचीत होते हैं या कोई जो सरेंडर करते हैं तो उसके खिलाफ वो हम जो वो सरेंडर करता है तो केसेस भी हम विड्रॉ करता है। लेकिन कोई कोई ऐसे हैं जिसमें केसेस बना रहता है क्योंकि बातचीत जब तक कंप्लीट नहीं हुआ तो केस कोई कोई रहता है। इसलिए आदिवासी संगठन जितना भी नाम माननीय सदस्य ने लिया है सारा, उनके अलावा भी जो आसाम में जितना भी संगठन हैं सबके साथ भारत सरकार, आसाम सरकार के सहयोग से ये कोशिश कर रहा है कि सब मेन स्ट्रीम में आ जाए। और अगर सब मेन स्ट्रीम में आ जाएंगे तो उनके जो मुद्दा है उसको भी ध्यान में रखेंगे और उसके खिलाफ जो केसेस है वो भी खत्म हो जाएगा। श्री लाल सिंह भटोडिया। माननीय अध्यक्ष जी, मैं आपके माध्यम से मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ कि आतंकवादियों को देश की मुख्य धारा में लाने के लिए सामाजिक सन्निष्ठ आगेवानों द्वारा आतंकवादियों से संवाद करके इनकी समस्याओं को समझकर और सरकार को साथ रख के नए आतंकवादी बनने से रोका जाए, इसके लिए सरकार कुछ प्रयास करना चाहती है क्या? वो सर, ये तो जाहिर से बात है कि सरकार तो यही चाहेगा कि जो आतंकवादी संगठन है वो भी खत्म हो जाए और नया उत्पन्न भी ना हो।
ये हर सरकार का प्रयास हमेशा रहता है, इसीलिए जो संगठन चल रहे हैं वो अगर बातचीत के लिए तैयार होता है तो उनको बातचीत के लिए जरूर आमंत्रित करते हैं। लेकिन जैसे गवर्नमेंट का पॉलिसी क्लियर है, वी आर रेडी फॉर पीस टॉक बट यू मस्ट एब्जॉर्ब द वायलेंस। जब तक आप हथियार लेकर के आप सरकार के खिलाफ, भारत के खिलाफ आप लड़ाई जंग छेड़ा है तो आपसे बातचीत नहीं होगा। आप बातचीत करना है तो आपको सरेंडर करना पड़ेगा। और इसके अलावा नए संगठन ना हो इसका तो मैं यहाँ से कोई डेफिनेट एक प्लान तो नहीं दे सकता हूँ, लेकिन प्रयास बहुत अलग अलग तरीके से हैं कि ऐसा संगठन और इस देश में खड़ा ना हो। क्वेश्चन 212 212 सर 212 लेट द क्वेश्चन बी आंसर्ड। देखो विवरण पटल पर रखा गया है। सर मेरा प्रश्न रेलवे के सुरक्षा के बारे में है और गृह मंत्रालय उसका जवाब दे रही है। सर हिंदुस्तान में करीब 4% से भी ज़्यादा लोग हर दिन रेलवे से यात्रा करते हैं और उनमें से वो सभी यात्री आज जो है उनको हर वक्त किसी ना किसी हादसे का डर सता रहा है। कभी रेलवे ट्रैक पर कोई रॉड्स रखा जाता है, कभी ट्रैक टेम्परिंग किया जाता है और 2-4 महीने में इस प्रकार की घटनाएं अचानक बढ़ गई है। अब सुरक्षित यात्रा के ऊपर से लोगों का विश्वास उड़ गया है। सर उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और मुंबई तक इस प्रकार से जो टैंपरिंग है, ट्रैक टैंपरिंग की जो घटना अचानक बढ़ गई है, उससे न सिर्फ लोगों के मन में डर है, एक्सीडेंट हो रहे हैं, लेकिन ये टेररिज्म का मामला है। सर सर मैंने देखा है जवाब में आपके, 2014 में चेन्नई में बेंगलुरु गुवाहाटी एक्सप्रेस बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, उसमें सबसे पहले ISI का नाम आया। कानपुर के निकट कुखराया में जो हादसा हुआ उसमें भी पाकिस्तान के आतंकवादी संगठन का नाम आया है। आंध्र के विजयनगर में कन्नूर में जो ट्रेन एक्सीडेंट हुआ उसमें भी ISI का नाम आया है। मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ कि क्या इस देश में आतंकवाद, टेररिज्म बढ़ाने के लिए, देश अस्थिर करने के लिए कोई पाकिस्तान का नेपाल बॉर्डर की तरफ से कोई नया मॉडल या स्लीपर सेल बन गया है क्या? अगर है तो सरकार के पास क्या जानकारी है? और ये जो 4-5 महीने जिक्र किया है कानपुर से आंध्र प्रदेश से, जिसकी जांच नेशनल जांच एजेंसी कर रही है, उस बारे में आपके पास क्या, थैंक यू, लोगों के सामने आप क्या रखना चाहते हैं? थैंक यू कि क्या है? थैंक यू सभापति महोदय। सदस्य जी ने जो सम्मान सदस्य जो प्रश्न पूछे हैं उसका बहुत सा जवाब दिया हुआ है। उसके बावजूद भी सामान्य जनता के दिल में भावना जो खड़ी हुई है कि रेल का प्रवास हमें खतरे का लगता है, और इसी के चलते हाल ही में जो घटनाएं घटी थी, बड़ी बड़ी घटनाएं आपने कहा उस अनुसार, तो रेलवे मंत्रालय से संपर्क बनाते हुए होम मिनिस्ट्री ने कुछ गाइडलाइन भी दी है, उनको कुछ एडवाइजरी भी दी है, और इस रेल सुरक्षा को मजबूत करने के लिए कुछ सभी रेलवे जोनल के अधिकारियों को एक मैनुअल के अनुसार सभी सेफ्टी के सारे पालन करने के लिए सूचना भेजी गई है और उसका तरीके से उसका पालन होना ये बात बताई गई है। उसको लेते ही कुछ सुरक्षा के उपाय भी बताए गए हैं, उसमें हेल्पलाइन भी शुरू की गई है 182, कहीं अगर खतरे की बात आती है तो सूचना मिलने के लिए। कुछ ऐसे सेंसिटिव रेलवे स्टेशन है जहाँ पर 202 स्टेशन का चयन हुआ है, वहाँ पर CCTV एसेट कंट्रोल बनाए गए हैं और उसकी सुधार किया जा रहा है। साथ में ही जहाँ पर ऐसे एंटी शूटेज चेक के लिए वहाँ पे डॉग स्क्वाड की व्यवस्था की जा रही है, अभी बड़े पैमाने पे उसको बढ़ाया जा रहा है, और साथ में DGP IGP लेवल पर हमने हाल ही में रेल मंत्री जी के साथ में एक हमने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की, उसको सूचनाएँ भेजी है कि हम सभी स्टेट के DG लेवल के अधिकारियों को सूचना दी है कि इसमें रेल की जो अपने हर स्टेट में जो RPF है
और रेलवे पुलिस के साथ में काम करने के लिए उन्हें सूचना भेजी गई है। और उसके साथ में अगर कुछ हमें पुलिस मॉडरेशन की जो बात आती है, तो सभी स्टेट को अपने अपने जगह पर कुछ अच्छे काम करने के लिए, सुरक्षा बढ़ाने के लिए कुछ नए नए इक्विपमेंट लेना है, उसके लिए भी केंद्र सरकार पुलिस मॉडरेशन के लिए आर्थिक धनराशि देती है। ये सारी बातों के साथ में आपने जो बात कही है कि सभी जगह पर, तीन जगह पर कहीं पे ISI का संभावना बताई गई है कि पाकिस्तान के भी द्वारा आतंकवाद की वहाँ भेजे जा रहे हैं क्या, या नेपाल मार्च से ये सारी बातें हो रही है, ऐसी कुछ बातें नहीं दिखने में आए कि नेपाल के रास्ते से कुछ यहाँ पर आतंकियों को पनाह मिल रही है, लेकिन बल्कि नेपाल ने ही हमें सूचना दी है। जो हादसा हुआ था थोड़ा सा मोतिहारी का, वहाँ पर नेपाल सरकार के द्वारा ही हमें मदद मिली है और उन्होंने 3 अपराधी वहाँ अरेस्ट किए हैं, जिसकी सूचना भारत सरकार को दी और उन्हीं की सूचना के अनुसार और 6 आरोपियों को पकड़ा गया है। ऐसे 9 आरोपी उसमें से पकड़े गए 13 में से। ऐसे कुल मिलाकर सारी बातें जांच के लिए हमने नेशनल NIA को हमने जांच के लिए दिया है। ये पहला मौका है कि हमने तीनों भी मामलों में NIA को जांच के लिए दिया है। उसका पूरी अभी जानकारी आना है, रिपोर्ट आने की है, उसके बाद अगर कहीं पे ISI का या और भी कोई आतंकी संगठन का हाथ होगा उसके बारे में स्टेप लिए जाएंगे। थैंक यू। दूसरा प्रश्न सर, मुंबई जैसे बड़े शहर जो है वो हमेशा आतंकवादियों के मुख्य टारगेट रहे हैं, और उससे पहले भी मुंबई की लोकल ट्रेनें आतंकवादी हमले के शिकार बन गए, हजारों सैकड़ों लोग उसमें हमारे मारे गए हैं। अब ट्रेन में यात्रा करने वाले जो लोग हैं, जो यात्री हैं, वो सुखद यात्रा का टिकट निकालते हैं, मौत का टिकट नहीं निकालते। हमने देखा है मुंबई में बार बार क्या होता है। कल ही मुंबई के अखबार में, बड़े अखबार में खबर आई है और IB सूत्रों के जानकारी से खबरों पब्लिश होगी, मुंबई में जो पाकिस्तानी आतंकवादी संगठन है जैसे मोहम्मद और लश्कर ए तोयबा के आतंकवादी एक बार फिर अपने देश में आतंकवाद फैलाने के फिराक में है, और उसके निशाने पर मुंबई से उत्तर प्रदेश जाने वाली ट्रेनें हैं, इस प्रकार का IB का रिपोर्ट मुंबई में पब्लिश हुआ है। अगर रिपोर्ट के ऊपर विश्वास रखें और सरकार के पास उस बारे में जानकारी है, तो मैं सरकार से पूछना चाहता हूं कि मुंबई से UP जाने वाली और UP से मुंबई आने वाली रेलवे ट्रेनों की सुरक्षा के लिए आपने क्या इंतजाम किए। थैंक यू। महोदय, सभापति महोदय, जो भी जानकारी ऐसे कई न्यूज के माध्यम से या हमारे इंटेलिजेंस के माध्यम से मिलती है, उस पर सरकार तत्पर हो जाती है, सभी स्टेट को सूचनाएं भेज देती है उस पर, और निगरानी रखी जाती है कि ऐसे हादसे सक्सेस ना हो। और विशेषकर एक बड़ी बड़ी समस्या ये भी है कि रेलवे की जो लाइनें बिछाई हुई है ये बहुत लंबी है, ऐसे 70,000 किलोमीटर से अधिक लाइनें बिछी हुई है देश में, और सभी जगह पर इतनी निगरानी रखने के लिए एक समस्या निश्चित ही अभी सामने खड़ी हुई है। तो ऐसी जब घटनाएं सूचनाएं मिलती है इस पर अलर्ट किया जाता है, सभी स्टेट की पुलिस की भी मदद मांगी जाती है, और कोशिश ये भी है कि हम इंटेलिजेंस को और भी सक्षम बनाने का हम प्रयास कर रहे हैं, सूचना भेजी गई है। थैंक यू। ऑनरेबल होम मिनिस्टर। जहाँ तक सुरक्षा का प्रश्न है रेलवे ट्रैक्स और रेल में चलने वाले पैसेंजर्स का, उस संबंध में मैं ये स्पष्ट करना चाहूँगा कि पुलिस और लॉ एंड ऑर्डर यह स्टेट सब्जेक्ट है। रेलवे ट्रैक्स की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी जो राज्य सरकार की पुलिस होती है उसकी होती है, और साथ ही साथ जिस राज्य से ट्रेनें गुजरती हैं उसके जो पैसेंजर्स भी होते हैं उनकी भी सुरक्षा की जिम्मेदारी यह राज्य सरकारों की होती है। और इतना ही नहीं बल्कि उस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन की भी जिम्मेदारी राज्य सरकारों की ही होती है। यदि राज्य सरकारें अपेक्षा करती हैं सेंटर से, किसी सेंट्रल एजेंसी के द्वारा इसका इन्वेस्टिगेशन कराया जाना चाहिए, तब हम उसको सेंट्रल एजेंसीज को भी देते हैं। कभी कभी राज्य सरकारें रिकमेंड नहीं करती हैं, तब भी यदि हमको लगता है किसी आतंकवादी संगठन का इसमें हाथ है, आतंकवादी गतिविधियां इसमें हैं इस मामले में, तो हम सीधे भी NIA को उसकी जांच सौंपते हैं। ठीक। श्री प्रेमचंद गुप्ता। श्रीमान जी,
माननीय गृह मंत्री जी आज यहाँ, ये अच्छी बात है। इस सवाल के जवाब में श्रीमान जी, मैं जानना चाहता हूँ, और मेरे कहने का मतलब है कि ये पटरियों, रेल की पटरियों के साथ छेड़छाड़ का मामला नहीं है, ये एक नई, हमारा जो यूथ है उसको गुमराह करने की एक नई तरीका निकाला गया है, जिसमें विदेशी एजेंसियां, जैसे हम बोल देते हैं कि भाई आईएसआई ने ये करा दिया, पाकिस्तान एजेंसी ने ये करा दिया, आईएसआईएस वगैरह की जो जैसे ब्रांचेस हैं या जो इनके स्लीपिंग सेल है इधर में, ये एक नई सोच डेवलप कर रहे हैं कि इंडिया, पाकिस्तान, चाइना और अफगानिस्तान, ये सब मिला के एक नया मुल्क बनाने का ये जो नई चाल चली गई है। तो इसमें हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो काउंटर जो एक्सीडेंट या जो घटना, दुर्घटना होने के बाद एक्टिव होती है, तो वो पहले क्यों नहीं उसको प्रिवेंटिव उसमें कर सकती है। आज टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है श्रीमान जी, पॉलिटिशियन के फोन टेप करने की बजाय अगर आपकी एजेंसीज इस तरह के इंटरनेशनल एलिमेंट्स के फोन टेप करें या उनके, आप सवाल पूछिए ना। तो मेरा कहने का मतलब ये है श्रीमान जी, मैं गृह मंत्री महोदय से जानना चाहता हूं कि क्या कोई प्रिवेंटिव एक ऐसा सेल बनाया आपने, जिससे इस तरह की एक्टिविटीज को एडवांस में ही काउंटर करके उनको चेक कर दिया जाए। महोदय, मैं यह स्पष्ट करना चाहता हूं कि जहां तक सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसीज का सवाल है अथवा हमारी स्टेट इंटेलिजेंस एजेंसीज हों, उनमें म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन इस समय है, कहीं कोऑर्डिनेशन को लेकर किसी प्रकार का कोई संकट नहीं है। यदि स्टेट इंटेलिजेंस एजेंसीज को कोई जानकारी हासिल होती है तो वह हमारे सेंटर को भी उससे अवगत कराते हैं, सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी को यदि कोई जानकारी मिलती है तो वह कंसर्न जो स्टेट है उस एजेंसी को उसकी वह जानकारी देते हैं, और जानकारी यदि होती है तो निश्चित रूप से कुछ प्रिवेंटिव एक्शन वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लिए जाते हैं। हम ये नहीं कह सकते कि उनके द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती है, लेकिन रेलवे सुरक्षा की दृष्टि से बहुत सारे ऐसे कदम जो उठाए गए हैं, यदि आपकी इजाजत होगी तो उसकी भी जानकारी मैं यहाँ पर दे सकता हूँ, लेकिन इसमें कुछ लंबा समय लगेगा। नहीं, उसके लिए तो यदि आप किसी दूसरे समय दीजिएगा, ये इनके सवाल का जवाब आपने दे दिया। दिग्विजय सिंह जी। महोदय, माननीय गृह मंत्री जी से मैं ये पूछना चाहता हूं, गोंडा की चुनावी सभा में 23 फरवरी को माननीय प्रधानमंत्री जी ने कानपुर की घटना के बारे में जो बयान दिया था वो इस प्रकार से है, पुलिस हैव फाउंड अ ह्यूज कॉन्स्पिरेसी व्हिच वाज हैच्ड बाय द पीपल सिटिंग ऑन द अदर साइड ऑफ द बॉर्डर। दिस इज द स्टेटमेंट ऑफ ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इन हिज स्पीच इन गोंडा। सर, द आंसर टू द क्वेश्चन व्हिच Honorable Sanjay Raut ji is asked is, whether is it a fact that ISI and Pakistan sponsors are involved in the such acts? The answer is, the matter is under investigation. Which means, sir, the Honorable Prime Minister is getting his reports directly from the NIA, of which Honorable Home Minister is not aware of. Sir, I would like to ask Honorable Home Minister, whether is it a fact that Honorable Prime Minister was aware when he made this speech in Gonda that there's a specific hand of the ISI agencies and Pakistan in this sabotage of the Kanpur incident. ये बहुत सारी जो आतंकवादी गतिविधियां हमारे देश में चल रही हैं वो हमारे पड़ोसी देश के द्वारा स्पॉन्सर्ड हैं, अधिकांश ऐसी घटनाएं वहीं से स्पॉन्सर्ड हैं, इस हकीकत से सभी अच्छी तरह परिचित हैं। लेकिन जिस प्रधानमंत्री जी के स्टेटमेंट की आपने चर्चा की है उस संबंध में भी मैं ये स्पष्ट करना चाहूँगा कि इस प्रकार की खबरें समाचार पत्रों में भी पहले आ चुकी हैं। सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए। प्रधानमंत्री जी ने सीधे आईएसआई की बात का हाथ है यह उन्होंने नहीं कहा, ऐसा नहीं कहा। भाई जवाब सुन लीजिए। थैंक यू। नहीं, दिग्विजय सिंह जी प्लीज।
प्लीज छिपा आप उनका जवाब सुन लीजिए। मैं छिपा नहीं रहा हूं, मैंने पहले ही यह कहा कि जो भी आतंकवादी गतिविधियां यहां पर चल रही हैं, वो हमारे पड़ोसी देश के द्वारा स्पॉन्सर्ड आतंकवादी गतिविधियां, इसमें अधिकांश उनके द्वारा स्पॉन्सर्ड। प्लीज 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 दैट्स नॉट द क्वेश्चन। नो नो, यू नीड अ सेपरेट क्वेश्चन फॉर दैट। प्लीज प्लीज एनआईएस पूरे मामले की जांच कर रही है, दिग्विजय सिंह जी उसकी जांच। थैंक यू, आप प्रतीक्षा करिए, जांच पूरी होने दीजिए। श्री मनीष गुप्ता। मिस्टर चेयरमैन सर, विद योर काइंड परमिशन आई वुड लाइक टू आस्क अ सप्लीमेंट्री टू द ऑनरेबल मिनिस्टर। वी ऑल नो दैट व्हेन वी हैव अ सिक्योरिटी सिस्टम द इंटेग्रिटी ऑफ द सिस्टम is efficacious only if English. The system was able to give advance information. Now in regard to railway security, I've noticed that there are a lot of closed circuit camera systems, railway stations are being monitored. But I think the involvement of the railways and the state government should be more integrated. Many advanced countries today have systems and devices by which they can detect any disturbance on the railway tracks. If we have to depend on technology and we have to build a modern society, we need to adopt these systems. I'd like to ask the Honorable Minister whether the railways has any plan to install such systems in the railways. Thank you. महोदय, पहले ही बताया गया है कि ये सारे घटनाएं जो रेल से संबंधित हैं, आतंकी घटनाएं हो या उसकी सुरक्षा की, ये राज्य सरकार की पहली जिम्मेदारी है। उसके बावजूद भी आपने जो कहा है, इसे हमने पहले ही बताया है कि सेंट्रल होम मिनिस्ट्री से इन्हें नए नए इक्विपमेंट लेने के लिए भी, कुछ मॉडिफिकेशन के लिए हम मदद करते आ रहे हैं। ये राज्य सरकार पर निर्भर है कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना है। फिर भी हमने तपन जी प्लीज, दिस इज नॉट योर। इसके बावजूद प्लीज प्लीज भाई प्लीज, नॉट योर क्वेश्चन, नॉट योर क्वेश्चन, प्लीज लिसन टू द आंसर। सभापति जी, इसके बावजूद भी मैंने अभी बताया था कि 31 जनवरी के दिन, 31 जनवरी को हमारे मिनिस्ट्री से एक एडवाइजरी भेजी गई है जिसमें स्टेट के इंटेलिजेंस को और भी मैकेनिज्म को सक्षम बनाने के लिए भी उसने सूचना भेजी है। और साथ में कुछ अभी वहाँ पे जो चर्चा हुई थी, बातचीत हुई थी, उसमें बहुत सी बातों पर कुछ हमें सुझाव हमने मंगा है कि इसमें आपको अगर लगता है कि हर डीजी से बात करते समय कि सुझाव पर भी बुलाए गए हैं। और जिस दिन हमारी वीडियो कॉन्फ्रेंस हुई थी रेल मंत्री साथ में, तो सभी स्टेट में बताया गया है कि ये रेलवे की सुरक्षा के लिए, पटरी सुरक्षा के लिए कुछ सुझाव भेजे, ये भी बुलाए जा रहे हैं। उस पर रेल मंत्रालय और हमारा मंत्रालय होम मिनिस्ट्री बैठ के उस पर विचार करेंगे और साथ में हम जोड़कर उस पर काम करना चाहते हैं। लेकिन फिर भी इस मामले में राज्य सरकार की पुलिस को बहुत आगे आकर काम करना पड़ेगा, ये भी तय है। क्यों तो अभी तक ये सारी जिस दिन राज्यों से पटरी जाती है, रेलवे जाती है, वहाँ सुरक्षा राज्य सरकार की जिम्मेदारी बनती है। थैंक यू। क्वेश्चन One minute. Please, I think the minister said that consultations are taking place. No, the minister did say that consultations with the railway ministry are taking place. Thank you. Question 213. Questions? Hello. 213. Sabhapati ji, patal pe rakh diya gaya. आप सप्लीमेंट्री पूछिए। माननीय सभापति जी, मैं माननीय मंत्री जानना चाहता हूं कि सर्जिकल स्ट्राइक के बाद इस देश में ऐसा वातावरण बना कि पाकिस्तान बिल्कुल कभी भी हम पर हमला नहीं करेगा, लेकिन तकलीफ की बात ये होती है उसके बाद से इतनी घटनाएं बढ़ गई, हमारे बहुत सैनिक मारे गए और देश का माहौल एकदम बिगड़ गया। मैं माननीय मंत्री जानना चाहता हूँ, सर्जिकल स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान द्वारा कितनी बार सीमा रेखा का उल्लंघन किया गया और तथा हमारे कितने नागरिक और कितने लोग मारे गए सीज फायर में,
उत्तर जो आया है उत्तर स्पष्ट नहीं है, उत्तर में गुमराह किया गया, सदन किया गया है। मेरी जानकारी में संख्या बहुत अधिक है और संख्या कम बताई जा रही है। मैं जानना चाहता हूँ माननीय मंत्री जी से कि सही तथ्यों का जिक्र सामने करें। सभापति जी, सर्जिकल स्ट्राइक के बाद में घटनाएं कम हुई है, इसका हमने ने जो रिटर्न में जवाब दिया है, और सीज फायर की भी घटनाओं में हमने उसको जवाब दे चुके हैं कि वहां पर भी कमी आई है। कुल मिलाकर अभी अभी सीज फायर में इसमें जो घटनाएं हुई है 2016 में जो एलओसी पर घटनाएं हुई थी 228 घटनाएं हुई थी और आईबी पर हुई थी 221, लेकिन 2017 में अभी फरवरी तक सिर्फ 22 घटनाएं हुई है एलओसी पर सीज फायर की और आईबी पर 6 घटनाएं हुई है। और यहां पर जो सिविलियन की जो मौतें हुई है उसके बाद में 2017 में 0 बताई गई और इंजर्ड भी 0 है आईबी पर एलओसी पर। और साइलेंस प्लीज, 2000 साइलेंस प्लीज, 2000 आप जवाब सुन लीजिए। मैं डोंट डू दिस प्लीज प्लीज लिसन टू द आंसर। यस यस, देखिए 2016 में मैं 17 की बात बता, 2016 में 13 सिविलियन की मौतें हुई है और इंजर्ड हुए 83 2013 में, और ये हुई है एलओसी पर, और आईबी पर हुई है 8 सिविलियन की मृत्यु हुई है और 74 इंजर्ड हुई है, और वहीं पर बीएसएफ के जो जवान हैं उनमें से 5 जवानों की जाने गई है और शहीद हुए हैं और इंजर्ड हुए 25। लेकिन अभी 2017 में अभी तक सभी जगह पर 0-0 ही हम बता रहे हैं। उसके बाद में सर्जिकल स्ट्राइक के बाद में जो उनका आरोप है, हमें दावा करते हैं कि ये सारी कमियां आई हैं उसमें, घटनाओं में सारी कमियां आई। थैंक यू। दूसरा प्रश्न, सभापति जी, सदन को गुमराह किया जा रहा है, सही सूचना नहीं दी जा रही माननीय मंत्री जी द्वारा। मैं अगला प्रश्न कर रहा हूँ माननीय मंत्री जी से कि जो सीज फायर हुआ था उस सीज फायर में हमारे बहादुर सैनिकों ने बड़ी बहादुरी से काम किया था, क्या उनको कोई आउट ऑफ टर्न प्रमोशन दिया गया है या उनका सम्मान किया गया है? सरकार बताना चाहेंगे, सरकार बतावे कोई इनको सम्मान दिया गया इसके बाद सैनिकों को। ये महोदय, ये ऐसे रक्षा मंत्रालय का विषय बनता है और रक्षा मंत्रालय और वो मुझे भाई बैठ जाइए प्लीज। अरे ये अरे भाई मैंने प्लीज, इन्होंने जहां भी और जब भी ऐसी बातें होती है तो ये सतत प्रक्रिया है, हमेशा ऐसे वीर सैनिकों का सम्मान होता आया है, मौके मौके पर सम्मानित किया भी जाता है। ठीक, आप कुछ कहना चाहते हैं जी? वैसे सदन को भी इस बात की जानकारी है कि जब कभी भी हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस का कोई जवान शहीद होता है और जब उसकी डेड बॉडी भेजी जाती है तो पूरी तरह से हम प्रिकॉशन लेते हैं कि सम्मानजनक तरीके से उसकी डेड बॉडी उसके गांव में अथवा उस लोकेशन पर पहुंचनी चाहिए जहां का वह रहने वाला है, और साथ ही डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज को भी इसकी सूचना दी जाती है, वहाँ के जो कंसर्न्ड एमएलए और एमपीज होते हैं उनको भी इस बात की जानकारी दी जाती है कि जब भी उनकी फ्यूनरल सेरेमनी हो उस समय सबकी मौजूदगी वहां पर रहनी चाहिए, डेड बॉडी को जो गार्ड ऑफ ऑनर देना चाहिए वो तो देते ही हैं, उसके अतिरिक्त शहीद परिवार के सदस्यों के लिए जो सहायता, वैसे सभापति महोदय किसी भी व्यक्ति अथवा किसी भी हमारे सेना अथवा अर्धसैनिक बल के जवान की जिंदगी की कीमत को पैसों के आधार पर नहीं आंका जा सकता, फिर भी इसके पहले बहुत थोड़ी कम धनराशि मिलती रही है, ये फैसला हमने किया है किसी भी सूरत में
एक शहीद से जुड़ा हुआ जो परिवार है उस परिवार को 1 करोड़ से अधिक की ही सब मिला जुला कर 1 करोड़ से अधिक की ही सहायता उस परिवार को प्राप्त होगी। श्री गुलाम नबी आजाद। सर, इतने महत्वपूर्ण क्वेश्चन का जिस तरह से कत्ल किया गया है, बूचर किया गया है, मैं आज तक 36 सालों में नहीं देखा। सवाल एक चीज का था और जवाब बिल्कुल ही दूसरे। सर्जिकल स्ट्राइक की बात कर रहे हैं और चर्चा होती है सीज फायर वायलेशन की। सर, सवाल जो माननीय यादव जी ने पूछा है वो सीधा पूछा है कि क्या सर्जिकल स्ट्राइक के बाद टेररिस्ट एक्टिविटीज बढ़ी हैं या नहीं है, कितने हमारे फौजी शहीद ज्यादा हुए हैं या कम शहीद हुए हैं, ये मुख्य सवाल। इसका कोई जवाब नहीं है। जो लिखित में भी है वहां सेलेक्टिवली अपने आप से कॉरेस्पॉन्डिंग मंच का दिया है, कॉरेस्पॉन्डिंग मंच का किसी ने पूछा नहीं है, आपको खुद मर्जी आई, कॉरेस्पॉन्डिंग मंच दो महीने के लगा दिए। इसने पहले और आपकी बात की है, और पहले अगर आप बात की का बात करनी तो 6-6 महीने पहले और 6 महीने बाद की बात की। और इसी तरह से सवाल में ये पूछा गया है कि आपको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए क्या कदम उठाए हैं। उत्तर में यह बताया गया है कि एसपीओज और रिजर्व फोर्स और सीआरएफ में लोग लिए जा रहे हैं। सर, ये ऑनगोइंग स्कीम है, ये सीआरपी और बीएसएफ के हर स्टेट में भर्ती होती है और जम्मू कश्मीर में भी 2002 के बाद, 2096 के बाद, मेरे वक्त में भी, हम उससे पहले के वक्त में भी, फारूक साहब के वक्त में ये भर्ती हुई है, इससे ज्यादा हुई है, कोई नई बात नहीं है। फिर कहा कि 2 प्रोग्राम और इंप्लीमेंट, उड़ान और हिमायत। सर, ये मेरे कुलीग यहाँ है जयराम रमेश, ये 8 साल पहले स्कीम हुई थी और ये मंत्री उसके इंचार्ज थे, मैं इनके साथ कई दफा गया हूं। तो कोई मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि ये तमाम कोई स्कीमें मेन स्ट्रीम में लाने के लिए कोई भी नई नहीं है। 2 साल इस सरकार को हुए, 3 साल यहां केंद्रीय सरकार को है, नया एक भी कदम नहीं उठाया गया है एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने का। और दूसरा, मैं माननीय होम मिनिस्टर साहब से पूछना चाहूंगा कि कितने एनकाउंटर्स सर्जिकल स्ट्राइक के बाद हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस और मिलिटेंट्स के बीच में हुए, और इन सर्जिकल स्ट्राइक के बाद इन एनकाउंटर्स में कितने सिक्योरिटी फोर्सेस के हमारे जवान शहीद हुए और कितने मिलिटेंट्स मारे गए। थैंक यू। सभापति महोदय, जो भी इस समय उत्तर दिया गया है माननीय सदस्य को, उसकी जानकारी स्पष्ट रूप से उसमें दी गई है कि सर्जिकल स्ट्राइक के पहले के हालात तो और उसके बाद के हालात, माने कितनी आतंकवादी घटनाएं हुई, इस संबंध में उन्होंने जानकारी चाही थी। बतलाया है कि उसके पहले 110 आतंकवादी घटनाएं हुई हैं, उस सर्जिकल स्ट्राइक के बाद कितनी हुई हैं उसकी जानकारी दी गई है, 87 हुई हैं। मारे गए हमारे सुरक्षा बल के कितने पर्सनल्स हैं उनकी जानकारी पहले की 34 दी गई है और बाद की यह 19 है। सिविलियंस का जहां तक सवाल है उसकी भी जानकारी आपको दी गई है। सर्जिकल स्ट्राइक के पहले जितने सिविलियंस की किलिंग हुई है उसमें नंबर 7 है और सर्जिकल स्ट्राइक के बाद उनका नंबर 6 है, इसकी जानकारी दी गई है। दूसरी बात, जो हमारे माननीय लीडर अपोजिशन ने ये जो कहा है कि जो प्रश्न है उससे डेविएट करके उत्तर दिया गया है, मैं पूरी तरह से इसको मैं कंट्राडिक्ट करना चाहता हूं सभापति महोदय, कि ऐसा कुछ नहीं है। जो पूछा गया है वही यहां पर उत्तर दिया गया है। उन्होंने एक कश्मीर के हालात को सुधारने के लिए क्या क्या स्टेप्स गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए हैं सभापति महोदय, उसकी भी मैं जानकारी दे देता हूं। और माननीय गुलाम नबी आजाद साहब ने कहा कि इसके पहले भी बहुत सारे स्टेप्स लिए गए थे, मैं इसको नकारता नहीं हूं, पिछली सरकारों ने बहुत सारे स्टेप्स लिए, उन सारे स्टेप्स को भी हम आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। जो भी स्कीम्स थी उनको जितना मैक्सिमम एक्सटेंडन किया जा सकता है हम उसको एक्सटेंडन करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके अतिरिक्त हमारे कश्मीर वैली के नौजवानों को अधिक से अधिक जॉब अपॉर्चुनिटीज ये हासिल हो सकें इसके लिए भी हमने कई कदम उठाए हैं। अब 1.5 साल के अंदर, मैं सभापति महोदय मैं जानकारी देना चाहता हूं, 10,000 एसपीओ की भर्ती का सीधा आदेश गृह मंत्रालय से अंतर्गत किया गया है, 10,000
मैं समझता हूं कि एक मुश्त 10,000 टीएसपीओ की भर्ती काश्मीर वैली में इसके पहले कभी नहीं हुई होगी, जो कि आदेश इस समय जारी किया गया है। इसके अतिरिक्त भी अन्य भी बहुत सारे स्टेप लिए गए हैं। इतना ही नहीं, 5 नई इंडिया रिजर्व बटालियन IR बटालियन, जिसमें कि लगभग 4,500 पर्सनल का सिलेक्शन होगा इसके अंदर, सब मिला जुलाकर 15,000 हो गए। इसके अतिरिक्त सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स का सिलेक्शन जो होना चाहिए वह काश्मीर जम्मू काश्मीर से होना चाहिए, इसके लिए आदेश जारी किया है, और लगभग 1200 वहां पर हमारे जो पैरामिलिट्री फोर्सेस के सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के जो पर्सनल होते हैं उनका भी सिलेक्शन का काम काफी हद तक ये पूरा हो गया। थैंक यू। और इसके अतिरिक्त बहुत सारी ऐसी स्कीम्स जो चली आ रही हैं, उन सारी स्कीम्स को हम प्रभावी तरीके से लागू कर रहे हैं, और इसके अतिरिक्त भी बहुत सारे ऐसे कदम हैं जो कि हम लोगों ने वहां की सिचुएशन को नॉर्मलाइज करने के लिए गवर्नमेंट ने उठाए हैं। थैंक यू। और मैं यह भी स्पष्ट करना चाहता हूं, हम यह कभी श्रेय नहीं लेना चाहते कि जम्मू और काश्मीर के हालात को यदि सुधार सकते हैं तो अकेले हम केवल अपने दमखम पर सुधार सकते हैं, कि वहां के हालात जो भी कश्मीर के जिस प्रकार के हैं उसमें हर राजनीतिक पार्टी का और भारत के हर नागरिक का सहयोग चाहिए, तभी जाकर हम वहां के हालात को सुधार सकते हैं। थैंक यू। शरद यादव जी, कमिंग। नो मिस्टर राजा, प्लीज। सर, मैं आपके माध्यम से गुलाम नबी जी ने जो बात कही है उससे बाहर आपके जवाब में जो है वो 53 लोग जो है वो शहीद हुए हैं फौज के, नागरिक जो है वो 13 है जो आपने बताया। मैं मानता हूं कि जो सर्जिकल स्ट्राइक है उसके बाद शहीदों का संख्या जो है वो बड़ी है, एनकाउंटर भी हुए जिसका गृह मंत्री जी ने जवाब नहीं दिया कि एनकाउंटर कितने किए आपने। ये वहां जम्मू कश्मीर में साझा सरकार है, वहाँ मुफ्ती आपकी महबूबा मुफ्ती चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं। ये सारे उपाय जो आप कर रहे हैं वो फौज को बढ़ाना, वहाँ के लोगों को विनोवर करने के लिए भर्ती करना, ये सब ठीक है, लेकिन जो 70 बरस से हमने युद्ध के बाद भी एक रास्ता हमने बिल्कुल बंद करके रखा है जो पाकिस्तान के साथ वार्ता करने का एक रास्ता है, यानी वो रास्ता भी लगातार किसी की सरकार रही है उस रास्ते को हमेशा इस्तेमाल किया गया, और ये वहाँ महबूबा मुफ्ती बार बार पाकिस्तान के साथ भी बातचीत, क्योंकि आपके एजेंडे आपके एजेंडे फॉर गवर्नेंस में थे, क्यों नहीं उस रास्ते पे आप बढ़ते हैं? ये सारे रास्ते जो है अकेले बंदूक से अकेले फौज से इन चीजों को क्यों सप्रेस करना चाहते हैं? क्यों नहीं आप लोग, मतलब यानी जो आपने एजेंडा फॉर गवर्नेंस है उसको क्यों नहीं मानने का काम कर रहे हैं? मेरी आपसे माध्यम से विनती है कि लगातार शहीदों की लाशें घिरते रहती हैं, यहाँ आते रहती हैं, लेकिन हमने जो दोनों आपस में जो एक बातचीत का सिलसिला था वो बिल्कुल बंद कर दिया है, उसे खोलना चाहिए। मैं आपके माध्यम से सरकार से अपील करना चाहता हूँ, ये रास्ता भी आप खोजिए। थैंक यू। महापति महोदय, एक तो आपने जानकारी चाहिए कि टेररिस्ट वायलेंस की कितनी घटनाएं 2016 में 2017 में अब तक हुई हैं, तो मैं जानकारी देना चाहता हूं 322 हैं, और उसमें टेररिस्ट जो मारे गए हैं वो 2016 में 150 मारे गए हैं और 2017 में वो 32 टेररिस्ट मारे गए हैं। थैंक यू। श्री येचुरी, नहीं आपने जो वो आपने जो बड़ी बात कही है वो अलग, उसका आप मैं आपका काम है, नहीं कर रहा हूँ आपको, मगर नहीं शरद जी, सभापति महोदय को तकलीफ मत दीजिए, मैं स्वयं खड़ा हूँ। कि आपके एजेंडा फॉर गवर्नेंस में है कि पाकिस्तान के साथ बातचीत भी होगी और वहां के जो लोग पिछली भी सरकार थी, पिछली सरकार ने भी यह शर्त रखा था पाकिस्तान के सामने कि पाकिस्तान में के द्वारा जो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है उसको वह रोकेगा या पहल करेगा, इस प्रकार का कमिटमेंट करे दे पाकिस्तान, तो पाकिस्तान के साथ भारत की जो बातचीत हो सकती है। या आप लोगों के समय भी यह शर्त उसके सामने रखी गई थी, और मैं कहता हूं कि पाकिस्तान पहल तो अपनी तरफ से करे,
कहे तो कि हम बात करना चाहते हैं, पाकिस्तान ये कहे तो कि हम आतंकवादी गतिविधियों पर पूरी तरह से लगाम लगाने के लिए अब हम तैयार हैं और दुनिया के किसी भी देश के सहयोग की जरूरत होगी तो वह भी सहयोग प्राप्त करने के लिए हम तैयार हैं। पहले अपनी तरफ से पाकिस्तान को भी तो पहल करनी चाहिए। थैंक यू श्री येचुरी। यस जी सर, अरे जो लीडर ऑफ द अपोजिशन और शरद यादव जी जो बोले हैं उसके कंटिन्यूएशन में मैं ये पूछना चाहता हूँ। प्लीज जस्ट अ क्वेश्चन। सर दिस इज ए वेरी सीरियस मैटर एंड आई एम ग्लैड अ वेरी सीरियस क्वेश्चन हैज बीन रेज्ड एंड आई थिंक अ प्रॉपर डिस्कशन शुड बी देयर फॉर व्हिच वी विल अडॉप्ट द नॉर्मल प्रोसेस ऑफ द रूल्स। बट सर द क्वेश्चन हियर टॉक्स अबाउट द लास्ट पॉइंट इज व्हाट इज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डूइंग टू एनकरेज द पीपल ऑफ कश्मीर टू कम इनटू द मेनस्ट्रीम। यू हैव गिवन द गवर्नमेंटल स्कीम्स। I want to draw the attention of the Honorable Home Minister through you, sir. All of us were part of an all-party delegation. We went to Kashmir, though we went late. We wanted it to go earlier, but nevertheless, Honorable Home Minister headed that delegation. We went there. After that, we adopted a communique. That communique said, the problem in Jammu and Kashmir, or particularly in the Kashmir Valley, is not to be dealt only as a law and order problem, and that there will be political dialogue that will be opened with all stakeholders. आपने ये प्रमाणित किया और आपने ये घोषणा पढ़ी मीडिया के सामने, ये हम सब का राय था, opening of a political dialogue with all the stakeholders. And the Honorable Home Minister himself announced this, sir, to the country. Now, if you are talking about drawing them into the mainstream, the trust deficit that is there in the valley, how are we meeting that? That trust deficit is growing by the day. Unless that agreed path of a political dialogue with all the stakeholders is undertaken, mere law and order approach is not going to solve the problem. Thank you. The earlier point was raised by Sharadji, and that is the point, sir. And why is that process? Please formulate your question. Question is, why is not the commitment of starting a political dialogue with all the stakeholders being taken forward? Right. Government itself had announced this. Thank you. वैसे जिस समय कश्मीर वैली में अनरस था सभापति महोदय, मैं तीन बार कश्मीर वैली गया हूँ। मैं तीसरी बार अपने लोकसभा और राज्यसभा के सम्मानित सदस्यों के डेलीगेशन को लीड करते हुए मैं वहाँ पर गया था। जब जब भी कश्मीर वैली गया हूँ सभापति महोदय, बराबर मैंने ट्वीट किया है और यहां तक कि प्रेस में भी हमने स्टेटमेंट जारी किया है कि मैं सभी से बात करने को तैयार हूं। जो भी आएगा सभी से मैं बात करने को तैयार हूं। इतना ही नहीं, जब यह डेलीगेशन एक बार गया था तो उस समय हमारे सदन के सम्मानित सदस्य माननीय शरद यादव जी और सीताराम जी येचुरी, यथार्थ को, हकीकत को आप जानते हैं, हकीकत को आप यहां पर बयां करिए। ये लोग गए थे वहां और इन लोगों को वापस उल्टे पांव वहां से वापस लौटना पड़ा था। ये हमसे क्या अपेक्षा करते हैं? प्लीज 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 नहीं नहीं सुनिए नहीं प्लीज साइलेंस प्लीज मैं साइलेंस प्लीज मैं सभापति महोदय, तहे दिल मैं ही नहीं बल्कि सारा हिंदुस्तान चाहता है कि कश्मीर के हालात जो है सामान्य होना चाहिए। और पहले भी मैंने कहा है कि हम हर किसी का सहयोग प्राप्त करने को तैयार हैं, पूरी तरह से हम तैयार बैठे हैं। और हमसे जो कहेंगे, हमको जो इनिशिएटिव लेना चाहिए, आपको लगता है कि हमने नहीं लिया, हर इनिशिएटिव हमने लिया है। और यू कैन हैव अ सेपरेट डिस्कशन ऑन सहयोग। नहीं येचुरी जी, यू कैन हैव अ सेपरेट डिस्कशन, नॉट इन दिस। प्लीज आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। प्लीज क्वेश्चन 214 प्लीज। सर भाई येचुरी जी, दिस इज ओवर नाउ। सर येचुरी जी प्लीज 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 येचुरी जी, सभापति महोदय आज मैं इस सदन को इस बात की भी जानकारी देना चाहता हूं, ऑफिशियल कम्युनिकेशन में भी किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं रही है। स्वयं जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर ने अपनी तरफ से पत्र लिखकर जो इस प्रकार की फोर्सेज हैं उनसे यह कहा कि डेलीगेशन आ रहा है, इस डेलीगेशन के साथ आपको बातचीत करने के लिए मैं आमंत्रित करती हूं, उसके बावजूद वह नहीं है।
थैंक यू। क्वेश्चन 214 प्रश्न संख्या 214 महोदय आपके माध्यम से भारत के आपदा प्रबंधन हेतु सरकार द्वारा उठाए गए कदम और क्षमता निर्माण के संबंध में मैंने तथ्यवार ब्यौरा मांगा था। सरकार के द्वारा विस्तार से ब्यौरा दिया गया है, परंतु आपके माध्यम से मैं ये पूछना चाहता हूं कि जो समुद्र के तटवर्ती क्षेत्र हैं और जलवायु परिवर्तन के कारण वहाँ तटवर्ती क्षेत्र में लगातार जो खतरे बढ़ रहे हैं, भारत सरकार के द्वारा भविष्य में जो सुनामी है उसके संबंध में जो वार्निंग ऑपरेशन सिस्टम लागू होना था उस संबंध में क्या कार्यवाही की गई है, उसका तथ्यवार ब्यौरा भी दे रहे हैं। थैंक यू। जो कोस्टल रीजन है इंडिया का, कोस्टल जो समुद्र तट है वो काफी लंबा है, 7000 किलोमीटर से भी ज्यादा है, और वहाँ में सुनामी का जो 2005 में घटना हुआ था, वहाँ इंडोनेशिया के पास में जो हुआ था उससे काफ़ी प्रभावित हुआ था। उसके बाद अंडमान निकोबार सहित पूरे कोस्टल रीजन में बहुत सारा कदम उठाए गए हैं, और जिसके चलते वहाँ सिर्फ रिलीफ और रिहैबिलिटेशन का पैकेज ही नहीं, प्रिवेंशन के लिए भी, और ट्रेनिंग, अवेयरनेस, कैपेसिटी बिल्डिंग, वर्ल्ड बैंक का भी सहायता आया, और साथ साथ में केंद्र सरकार की ओर से और राज्य सरकार की ओर से भी मिल करके बहुत सारा कदम उठाया गया है। और 2005 और आज 2017 के बीच में बहुत सारा फर्क आ गया है, और हिंदुस्तान विश्व का डिजास्टर मैनेजमेंट में एक फ्रंट देश के रूप में आज उभर के आया है। जो पिछली बार यहाँ दिल्ली में जो 7th एशियन मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस हुआ था, इसमें भी इस चीज़ को बहुत सा देशों ने माना कि सिर्फ ये समुद्र तट ही नहीं, पूरा डिजास्टर को लेकर के भारत सरकार का जो प्लान एंड पॉलिसीज प्रोग्राम्स है इसको सराहा गया है, सबने अप्रिशिएट किया है। और इस समय माननीय सदस्य को आश्वासन देना चाहता हूं कि खास करके जो कोस्टल रीजन में है उसमें जो भी कदम हम लोगों ने उठाया वो बहुत प्रभावी ढंग से उठा रहे हैं और लोगों को उसका लाभ भी मिल रहा है। थैंक यू। दूसरा प्रश्न सर, मेरा दूसरा प्रश्न था कि सेंड्राई रूपरेखा के आधार पर आपदा के खतरे को कम करने के लिए सरकार ने जो हितार्थी हैं उसके संबंध में क्या कदम उठाए। अपने जवाब में मंत्री जी ने बताया भी है कि 10,000 से ज़्यादा वॉलंटियर और 900 से ज़्यादा मॉकड्रिल उन्होंने करी है, परंतु आपदा के समय में जो सबसे ज़्यादा पीड़ित रहती हैं वो महिलाएं रहती हैं, चाहे भूकंप का समय हो चाहे कोई समय हो। तो ये जितना भी इन्होंने मॉकड्रिल और ये जो वॉलंटियर बनाए हैं इसमें महिलाओं की संख्या की बढ़ोतरी, उनकी ट्रेनिंग और उनकी क्षमता निर्माण के लिए सरकार ने क्या प्रयास किया। कैपेसिटी बिल्डिंग का बात कहा है, और माननीय सदस्य भूपेंद्र जी ने जो महिलाओं को लेकर के और खास कदम उठाने का जरूरत उन्होंने सजेशन किया है और पूछा है, हमारा खास करके जो 3 संस्थाएं हैं, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी उसने जो 22 गाइडलाइंस दिए हैं, और साथ में कैपेसिटी और अवेयरनेस के लिए ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के लिए NIDM नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट जो नई दिल्ली में है, हमने अभी रिसेंटली उसका शिलान्यास भी किया नया मुख्यालय का, और आंध्र प्रदेश में हमने जो विजयवाड़ा में नया सेंटर एक इस्टाब्लिश किया है वहाँ में भी प्रशिक्षण का काम को हमने बहुत जोर से ध्यान दिया है। और इसके अलावा हमारे जो बहुत सारा जो कार्यक्रम अवेयरनेस प्रोग्राम है इसमें हम स्कूल के बच्चे महिलाओं को भी खास करके शामिल करने का प्रक्रिया शुरू किया है। श्रीमती कहकशा परवीन। माननीय मंत्री जी ने जो जवाब दिया है उसमें ये कहा है कि आपदा प्रबंधन की प्राथमिक जिम्मेदारी राज्यों की होती है और सरकार राज्य संघ राज्य क्षेत्रों के प्रयासों में सहायता करती है। मैं आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी से ये जानना चाहती हूँ कि 2016 में जो बाढ़ से बिहार परेशान रहा इसमें सरकार द्वारा जो केंद्र सरकार द्वारा जो की गई घोषणा जो थी उसमें कितना उन्होंने राज्य को मदद किया, और आगे इस तरह जो बाढ़ से बचने के लिए उन्होंने कौन से कदम या ये कौन सी योजनाएं बनाई हैं। चेयरमैन सर, जो हमारा सदस्य महोदया ने जो पूछी है वो एक स्पेसिफिक क्वेश्चन बिहार को लेकर के है, लेकिन मैं ये क्योंकि यहाँ कैपेसिटी बिल्डिंग का बारे में सवाल है लेकिन मैं ये बता सकता हूँ कि जो एक SDRF के माध्यम से जो पैसे देते हैं वो हर राज्य का जो
हिसाब होता है वो साल के शुरू अप्रैल के पहले ही सप्ताह में हम लोग पैसा रिलीज कर देते हैं, ताकि कोई इमरजेंसी कोई घटना हो जाए किसी भी राज्य में तो केंद्र से सहायता मांगना ना पड़े, तो ये पहले ही हम लोग रिलीज कर देते हैं। कभी कभी हम लोग लगता है कि किसी राज्य ने ज़्यादा तकलीफें झेली है तो दोनों इंस्टॉलमेंट को हम लोग जल्दी टाइम से पहले रिलीज कर देते हैं। इसके अलावा जो NDRF है, जो वो फोर्स वाला नहीं, जो पैसे वाला नेशनल डिजास्टर जो मैनेजमेंट हमारा रिलीफ फंड वाला जो है, वो गृह मंत्री का अध्यक्षता में फाइनेंस मिनिस्टर और कृषि मंत्री भी उसमें मेंबर है, तो उसमें जो सरकार बिहार सरकार का जो भी वहाँ से मेमोरेंडम आते हैं उस मेमोरेंडम के तहत जो भी जरूरत होता है उसका आकलन करके दिया जाता है। अभी जो आंकड़े मेरे पास आया है माननीय सदस्य के लिए मैं बताना चाहता हूँ, 369 करोड़ 369 करोड़ जो इस आपको बिहार को केंद्र से अतिरिक्त सहायता दिया गया है। श्री रामकृष्ण, नहीं नहीं एक सवाल हो गया, प्लीज प्लीज सेकंड क्वेश्चन प्लीज। घोषणा करने के बाद भी तो इसका एक प्रक्रिया होता है, घोषणा करने के बाद जब प्रक्रिया होता है आपको मेमोरेंडम देना पड़ता है, उसको हिसाब करना पड़ता है, वो हिसाब करके उसको तो फॉलोअप करेंगे। ऐसे नहीं है कि प्रधानमंत्री ने घोषणा किया और हम लोगों ने फॉलोअप नहीं किया, भारत सरकार तो प्रतिबद्ध होता है जब प्रधानमंत्री घोषणा करता है, राइट right. प्रक्रिया को तो बिहार सरकार कम से कम पूरा करे। श्री रामकृष्ण, इन डिजास्टर मैनेजमेंट द रिस्पॉन्स शुड बी ऑलमोस्ट मैकेनिकल ऑटोमेटिक एंड रिस्पॉन्स टाइम शुड बी मिनिमाइज टू द एक्सटेंट पॉसिबल। नाउ फॉर दिस रीजन द इवन पोस्ट वर्ल्ड वॉर टू देर वर institutions like the Red Book, the Civil Defense Manual and all introduced in the districts. Now, much depends on what type of mock drills we do involving citizens as well as authorities on all these things. Now, like Army, which throughout their career, they do simulation exercises, telephone battles and things like that. We should involve the civil authorities as well as the citizens in this thing. I don't see, for instance, I was living in Delhi during, in 1965-71. The type of situation which we faced at that time, in real warlike situation, I have not seen any such mock drills subsequent to that thing. What is the Thank you. For the information of honorable member, he has asked a very pertinent question, but probably he is not aware of the kind of steps the government of India is taking. Recently, India has already conducted many such mock drills, and for information, the mock drills which Indian government initiated, conducted in the whole Bay of Bengal region, especially in the coastal region of Orissa, Andhra Pradesh, it's one of the biggest ever. At the same time, the SATMAC, South Asian Disaster Management, the mock drill and other training program which we have conducted, and the NDRF, National Disaster Response Force, which we have 12 battalion strength, strong force of India, is taking a lead role in terms of conducting various kind of activities, not only mock drill, but various other compositions like fire service. We have civil defense forces. All are integrated into the entire exercise so that at the time of disaster, everybody is prepared. And sir, I would like to inform the Honorable House that awareness is most important, and we want to build the capacity at the local level. Resilience at the local level is the absolute necessity, because those people who face the brunt of natural disaster is the local people at the community level. That is why all the awareness program and strengthening and capacity building has been targeted at the grassroots level, right from Disaster Management Authority headed by DM to the National Disaster Management Authority headed by the Prime Minister. Linkages have been conducted and we have taken all precautionary measures. That is why I said India has been well recognized by the global community in terms of our disaster preparedness. Shri Mahesh Poddar. Just 1 minute, sir. No, honorable minister, there's no time left. Let him ask the question, please. Sabhapati Mahoday, desh mein train ki durghatnaon se saikalo jaane jaati hai aur saikalo jaane ki sambhavana rehti hai. मैं आपके माध्यम से जानना चाहता हूं कि क्या ट्रेन के एक्सीडेंट को तुरंत उपचार के लिए क्या इस आपदा प्रबंधन के तहत राज्य और केंद्र सरकार द्वारा कार्रवाई की जा सकती है।
का जैसे कि आज भी चर्चा में काफी देर तक इसको यहाँ डिस्कस किया गया है, ट्रेन का कोई एक्सीडेंट होता है तो जो उसका नियरेस्ट कोई भी हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन है, स्टेट पुलिस हो, सेंट्रल फोर्सेस हो, हमारा NDRF हो, वो पहुंचते ही है सर। थैंक यू। क्वेश्चन आवर ओवर। हाउस एडजर्न्ड टिल 2 PM।